I don't regret doing Big Boss, but I regret doing this season of Big Boss. Hello everyone, welcome to peoplemoon.com. I am Rashita Sahani, and today joining me for a super honest conversation is this honest man, Jay Bhanushali, who's out of the Big Boss 15 house, but he has won a million hearts. Hi Jay, how have you been? Very good, how are you? Great as well. So Jay, firstly tell me, coming out of the house, the reactions, we already, had a little chat about it. The reactions are so good and positive about you. Of course, fans are a little disappointed and disheartened, but still, the positive response is not only from fans, but so many ex-Big Boss contestants as well. How do you feel about all the love? It feels great at the end. I went there with the intention of winning the show. Because whenever I take up a show and if I'm a contestant, I just said first episode mein kaha tha ki, I don't do it to reach till the finale. I keep jab mandir mein jata to main kehta hu ki ya to mujhe first episode pe nikal de aur ya to fan mein winner bana de. I got a lot of compliments, definitely, which gave me a lot of confidence. But many people were saying, you're too nice to be in Big Boss, which I disagree, to be really frank. I had a choice between being nice or being manipulative, and or being right or being manipulative. And I choose the right one. Cool word de diya hai for planning, plotting, bitching behind the back, backstabbing. Iske cool word diya gaya hai Big Boss mein hi, mastermind. Mastermind, yeah. So it's I don't see as a compliment, because aisa kuch nahi hai ki isme kuch aise bahut hi badi cheez aapne kar li hai ya fir aur वही चीज मिल रही था कि आई वुड रादर बी अ नाइस गाय देन प्लेइंग द आई माइट बी एंग्री आई एम ओके विद अ कैरेक्टर ऑफ अ एंग्री बॉय हु गेट्स वेरी इमोशनल आई एम ओके विद दैट बट जैसे मैंने उन जितने भी मेरे वहां पे दोस्त थे मैंने उनको कहा था कि देयर विल बी अ टाइम व्हेन हमको एक दूसरे के अगेंस्ट खेलना पड़ेगा बट वो भी मैं तुमको बोलकर खेलने वाला मेरा था कि आई डोंट वांट दैट When I meet you outside, बोले कि आप लोगों की आंखें ऐसे नजर नीचे झुक जाए बोले कि मुझे नहीं चाहिए मेरा है कि ठोक के खेलूंगा और मुंह पे खेलूंगा rather than waiting for opportunities to put somebody down. Yeah. So yeah, that's it. मतलब I was enjoying the show. It's not that I was not enjoying. Definitely missing my family. That will be there because. Leaving a 2-year-old baby and that to a girl child who's very expressive when it comes to her feelings, it is difficult. And jab main aaya bhi tha, the first thing I saw was her videos where she was crying watching watching me crying in one of the episodes where I got those Diwali gifts. So wo sari cheeze dekhkar mujhe aisa laga yaar I can't be that father that can put my child at this age so emotional that she's missed. And I had actually got offer for OTT first. And I was traveling from Kolkata to Mumbai. And while driving from airport till here, my conversation was happening with them. And I said, I will tell you by evening if I'm interested or not. But jaise ghar ke andar ghusa, and my daughter hugged me so tightly for almost 2 to 3 minutes. She has never hugged me the way she did. Aisa lag raha tha that, she heard my conversation with the channel. And she got to know that I'm leaving for 2-3 months. So quickly, maine phone uthaya, maine unko bola ki sorry, I'm not doing because she's too small and I can't do this. Ye ho gayi. Then, jab ye show aa raha tha, imagine I got a call 3 days before the show was starting. And so 3 days mein tino baar aisa ho gaya tha ki nahi karna hai. Unhone bhi bola mat kar. Wapis subah subah nahi karna, mat kar. Waisa.
एंड देन कल 10 बजे का कॉल टाइम है सेट पे जाने का, एंड वन डे बिफोर 6 o'clock आई गॉट अ कॉल सेइंग दैट ओके वी आर रेडी टू ऑल योर कंडीशंस, यू गो इनसाइड. तो मैंने बोला ओह शिट, मैंने बोला ये सीज़, एंड माही वाज सुपर एक्साइटेड, एंड मैंने माही को बोला माही नॉट दिस सीजन बिकॉज़ तारा इज़ टू यू नो स्मॉल, लेट यू नो 2 साल के बाद मैं डेफिनेटली खुद सामने से कॉल करके जाऊंगा, बट शी वाज लाइक नो दिस इज द सीजन गो गो गो. मैं चला गया था, बट नाउ माई एक्सपीरियंस आई वुड से आई डोंट रिग्रेट डूइंग बिग बॉस टू बी रियली फ्रैंक, बट आई रिग्रेट डूइंग दिस सीजन ऑफ बिग बॉस. द रीजन इज दैट अर्लियर यू नो व्हेन हम जब एक विनिंग क्वालिटीज देखते थे कंटेस्टेंट में, यू नो मे बी रूबीना गौहर मेनी ऑफ देम, वी यूज्ड टू सी दैट वो विनर वही होता है जो टास्क 100% देता है, यू नो अपना exactly. वो होता है जिसने जो सच्चा होता है, वो जो ओपिनियनेटेड रहता है हर सब्जेक्ट्स, मतलब यू नो जब भी कुछ हो रहा है अपने लिए भी लड़ता है और साथ ही साथ जब दूसरे पे भी कुछ गलत हो रहा है तो उस पे भी लड़ता है. तो मेरा यही था कि मैंने तो आई थिंक ये सारी चीजें की थी, यू नो आई माइट हैव मिस्ड सम प्लेसेस, यू नो कि ये चीज पे भी मुझे घुसना चाहिए था, लेकिन इफ यू आर टॉकिंग अबाउट फाइटिंग फॉर अदर्स, यू नो इट इज फ्रैंकली स्पीकिंग व्हेन करण कुंद्रा ने उसको पिन डाउन किया था प्रतीक को, एंड मी हैड द बिगेस्ट फाइट जहां पे यू नो आई वाज नॉट लाइकिंग हिम एट ऑल. उस पॉइंट पे भी यू नो माय थिंग वाज दैट डूड यू नो करण यू आर माय फ्रेंड बट दिस इज बुलशिट, यू कांट डू लाइक यू कांट पिन डाउन, बिकॉज़ वो टाइल्स पे गिराया था उसने, सर भी फट सकता था, लेकिन स्टिल यू नो आई वाज लाइक इफ आई एम इफ आई डोंट से एनीथिंग टुडे कल मेरे साथ भी होगा तो आई डोंट हैव द राइट्स टू से एनीथिंग टू, मतलब मेरे पास वो पॉइंट ही नहीं रहेगा कि मैं फिर अपने लिए भी लड़ सकूं. मैंने बोला आई एम नॉट ओके विद दिस थिंग एंड आई वाज यू नो क्वाइट वोकल अबाउट इट. देन हम बात करें उमर की, तो उमर का जब उसके प्रोफेशन पे आया था व्हेन यू नो तेजा वाज यू नो चोकिंग लाइक यू नो एक्टिंग यू नो जस्ट टू जस्ट फॉर अ टास्क कि वो बाहर निकल आए क्या कहते हैं वो कैप्टन के वो लोगों से, तो मैंने तेजा तक को भी बोल दिया था, निशान जो मेरे दोस्त थे तेजा निशान उस टाइम पे हमारी दोस्ती अच्छी थी, मैंने बोला कि प्लीज गाइस डोंट डू दिस, लाइक यू कांट गो टू एनीवनस प्रोफेशन एंड समबडी जिसका प्रोफेशन हमने लास्ट 2 साल में इतना माना है कि यार कितने इंपॉर्टेंट होते हैं डॉक्टर्स, पीपल आर डाइंग आउटसाइड you know because they are not getting doctors on time exactly okay, and you are putting him in a very difficult situation not because you know wo abhi mere team mein hai, it is just that you know mujhe nahi chahiye ki you know wo ek second ke liye bhi wo apne because you know after degree you know when you take that you know medical degree aapko milti hai aap ek kasam khate you know that you know this is ko tere ki main the oath that oath उसके बाद फिर मैं यू आर पुटिंग दैट ओथ इन यू नो जस्ट फॉर अ टास्क यू नो, तो वो मुझे सही नहीं लगा तो मैं उसके लिए लड़ा भी था, मैंने बोला था कि दिस इज नॉट, बोला कि ये नहीं करना चाहिए बिकॉज़ दिस इज यू नो, बोला कि वो उधर खड़ा वो उतरने वाला था, वो एक्चुअली वो उतरने वाला था वो नहीं उतरा, लेकिन मैंने उसको उमर को सीधा बोल दिया था तू उतर भी जाता था ना मैं तेरे को कुछ बोलता नहीं था, बिकॉज इफ आई वॉज द डॉक्टर एंड कोई मेरे सामने मैं उतर जाता था, मैं बोलता था कि टास्क से बढ़कर कुछ मतलब ये इंसान से बढ़कर कुछ भी नहीं है, लेकिन तू फिर मैं समझ भी गया कि क्या हो रहा है तो वो भी एक स्मार्टनेस थी, तो उसके लिए भी यू नो आई हैव टू गिव यू क्रेडिट ये करके. बट एट द सेम टाइम व्हेन आफ्टर 2 weeks व्हेन ही हैड अ फाइट विद सिम्बा एंड उसने टीवी एक्टर उसने जो एक गाली के तौर पर या स्लैंग के तौर पर बोला था वो भी मुझे खराब लग रहा था, मैंने बोला था कि लिसन यू नो यू कांट पुट you know, और एक बंदे को इंसल्ट करने के चक्कर में आप पूरी फर्टिनिटी की इज्जत नहीं उतार सकते, जो 8-8 साल से एक ही शो कर रहे हैं, गेटिंग अप अर्ली इन द मॉर्निंग 7 o'clock 8 o'clock रीचिंग द सेट एंड डूइंग दैट सेम थिंग अगेन एंड अगेन and the same place also, it's not that you know kabhi Europe mein ho raha hai kabhi yahan ho raha hai, that you know it gets very exciting but exactly you know aap kar rahe hain
सब सब थक जाते हैं लेकिन फिर बाद में यू नो स्टिल गोइंग ऑन सो डोंट डिसरिस्पेक्ट बिकॉज वी एक्टर्स रियली वर्क हार्ड स्पेशली डेली शो डेली शो एक्टर्स सबसे ज्यादा मेहनत मेरे हिसाब से टेलीविजन में एक्टर्स में से अगर मैं किसी का नाम लूं तो डेली शो करेक्ट अग्रीड तो वहां पर भी मैंने अपना वॉइस आउट किया था देन द मेजर यू नो माई इश्यू वॉज दैट मुझे जो सबसे ज्यादा मुझे एक्चुअली खराब लगा था एक्चुअली अभी लास्ट वीक अभी जो लेटली जो वीकेंड का बार मैंने देखा था ये देखा दे सेड दैट यू नो इन द फर्स्ट थ्री वीक्स टू वीक्स आई वाज लुकिंग लाइक अ विनर तो मेरा ये था कि इफ आई वाज लुकिंग लाइक अ विनर आई वाज नॉट मतलब जब भाई तो बोल भाई वाज टेलिंग मी व्हाटएवर ही फेल्ट ठीक है फॉर बेटरमेंट ऑफ मी लाइक ही नेवर यूज्ड टू पुट मी डाउन बट यू नो द सेलिब्रिटीज हु यूज्ड टू कम एंड यूज्ड टू से They had a very different version. I was given a sixth position as the most valuable player. When I'm watching my videos right now, episodes right now, in the poster, I am there. Promos are on me. Of course. The full episode, you know, I am doing something or the other. And then, you know, I'm getting a sixth position. Kya kehte? So my thing is, after doing so much, you know, in the 3 weeks, agar wo bhi appreciate, and it's not that, you know, I was forcing myself. It was... जो कॉमेडी है यस आई वॉज यू नो प्लानिंग कैसे कॉमेडी करना ये वो करके बट द रेस्ट ऑफ द थिंग्स यू नो वो सब यू नो ऑर्गेनिकली यू नो इट वॉज हैपनिंग लाइक यू नो वी आई नेवर प्लान्ड अ फाइट बिटवीन प्रतीक एंड मी वो नेचुरल हो गया और वो हो गया थिंग्स हैपेंड स्टफ ये वो करके तो उस टाइम पे मैंने मुझे बोल क्या कहते हैं मुझे कुछ अप्रिसिएशन मिल रही नहीं थी कि यू नो यू आर डूइंग गुड व्हाटएवर इट इज यू नो करण सिंह दैट मैंने कभी नहीं बोला कि मुझे जय नहीं चाहिए वीआईपी रूम में बट ही वाज द फर्स्ट पर्सन टू ब्रिंग दिस अप ही वाज कन्विंसिंग निशांत कि उसके साथ हमारी कभी व्हाटएवर कन्विंस नहीं कर पाएंगे एंड ऑल ऑफ माही ने बताया था लाइक वाओ यार दैट इज द थिंग एंड इमेजिन वो चीज यू नो वो लोग आगे बढ़ रहे हैं या आई एम You know, so वही मैं बता रहा हूँ, the criteria of a winner has been changed this season. So मेरा वही है कि, you know, I don't regret doing Big Boss, but I regret doing this season of Big Boss because right now, when they saw that, you know, क्या कहते, कोई भी सही नहीं जा रहा, मतलब क्या कहते, except me, I would say, मैं भी आपको सही पूरी तरह से नहीं बोलूंगा क्योंकि कहीं कहीं पे शायद मैंने भी कुछ गलती की मुझे पता नहीं है, लेकिन तो उन्होंने पूरा वो शो का आइडिया ही चेंज कर दिया दैट यू नो अभी हमको ऐसा सो दिस वाज लिटिल स्ट्रेंज फॉर मी दिस सीजन दैट यू नो कि जो सच्चा है जो मुंह पे है जो पीठ पीछे बात नहीं करता क्योंकि जो क्या कहते हैं दूसरों के लिए लड़ता है आई हैव नेवर सीन अ करण पत्रा और तेजस्वी फाइटिंग फॉर अदर्स एक्सेप्ट अगर वो उसका बहुत अच्छा दोस्त हो लाइक राजीव वॉज नेवर माई फ्रेंड लेकिन फिर भी यू नो व्हेन समथिंग रॉन्ग हैपेंड यू नो आई स्पोक फॉर हिम यू नो प्रतीक जब करण कुंद्रा ने उसको मारा था प्रतीक मेरा दोस्त जरा भी नहीं था उसमें नहीं था exactly. लेकिन फिर भी मैंने उसके लिए खड़ा हुआ जब प्रतीक और सिम्बा के ऊपर यू नो अफसाना ने एलिगेशन डाला था तो सिम्बा से मेरी को ऐसे लंबी चौड़ी बातें होती थी ना प्रतीक से हो रही थी लेकिन फिर भी मैं खड़ा हुआ था मैंने बोला था कि यार बॉस अगर एक बंदा कुछ बोल रहा है और सामने दो जने ना सहम गए थे और अगर समझो वो नहीं बोल पा रहे और मैं बोलकर यू नो पब्लिक को एटलीस्ट बता पाऊँ कि क्या सही है क्या गलत है एंड इफ आई कैन सेव दिस गाइस लाइफ बिकॉज़ यू नो आपके पूरी जिंदगी में आपको फिर ये दिखाया जाएगा मतलब कभी भी कुछ होगा ये एग्जांपल दिखाया जाएगा कि देखो उसने उस सीजन में भी ऐसा कुछ किया था तो मेरा था कि यार आई कांट थिंक ऑफ यू नो कि कोई ऐसा किसी के साथ गलत हो रहा है और मैं उसको सुन के ले लूं एक सेकंड तो यही चीज मेरे दिमाग में चल रही थी दैट यू नो ठीक है अगर मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ तो मेरे हिसाब से कोई भी कुछ नहीं कर रहा था जैसे मेरे एलिमिनेशन के तुरंत बाद फिर मैं करण कुंद्रा के पास को बोला जाता कि आप पिकनिक मना रहे हैं और आप प्यार में तो मेरा ये था कि फिर ये जितना 2-3 हफ्ते लास्ट हुए थे उसमें करण कुंद्रा के तो कोई बड़े फाइट्स भी नहीं हुए थे किसी के साथ तो मेरा ये था कि अगर आप मुझे बोल रहे हो आई एम नो नो देन आप एक एक करके सबको भी बोलो तो क्या हो रहा था बाकियों को लग रहा था कि वो सही जा रहे हैं और ये कर रहा है
तो उसमें मेरे लिए ऐसा हो गया था कि मैं थोड़ा सा उनके नजरों में ऐसा हो गया था कि भैया ये अभी कुछ कर नहीं पा रहा है, ये अभी बैठा ही रहता है, ये करके। लेकिन प्रॉब्लम यही हो रही थी, एक सेकेंड ना, या एक सेकेंड, सो दिस इज ओके फॉर यू? या तो मेरे लिए वही था कि why are you single out मुझे ही क्यों किया जा रहा है हर वीक में, मतलब टेल मी, अगर समझो बाकी सब ऐसे तोड़फोड़ कर रहे हो, मैं ही चुप रह रहा हूँ, आई एम ओके, यू नो, देन आई एग्री दैट, यू नो, लेकिन मैंने जितना भी देखा ऐसा कुछ भी नहीं है, एंड यू नो देन दे वर टेलिंग मी दैट यू नो वेयर इज योर फन साइड, मतलब कि बॉस आई कांट यू नो शो माय फन साइड टू पीपल, यू नो हु इज नॉट विद, मतलब यू नो आई विल लुक लाइक अ इडियट, यू नो दैट समबडी हु डज नॉट वांट मी इन वीआईपी जोन, उनके साथ मैं मस्ती कर रहा हूँ, खी खी खाखा करने की कोशिश कर रहा हूँ। इफ यू डोंट लाइक अ पर्सन एंड यू नो दैट यू नो दैट पर्सन इज नॉट अलाउइंग यू टू गेट इनसाइड द वीआईपी जोन, व्हाई वुड यू बी नाइस टू देम और यू नो मेक बी फनी विद देम? आई डोंट वांट टू डू दैट। फर्स्ट टू वीक्स आई वाज वेरी फनी, आई वाज ट्राइंग टू क्रिएट स्टफ, आई डोंट नो कितना दिखा रहे थे, क्या दिखा रहे थे, लेकिन आई वाज ट्राइंग ऑल माय बिट, यू नो कि चलो यार मस्ती करेंगे, ये भी करेंगे, बिकॉज आई न्यू दैट यू नो मस्ती भी एक यू नो एक रिलीफ मिलता है बीच बीच में ये करके। बट देन You know, वहां पे जब मैंने देखा कि चीजें तो एकदम ही अलग ही थी, एंड दे वर एक्सपेक्टिंग कि मैं दूसरों दुश्मनों के साथ भी यू नो फनी बनने की कोशिश, लाइक यू नो करण यूज टू टेल मी दैट यू नो भाई यू नो मैं हमेशा बोलता था तू मुझे दिल का साफ बोलता है, आज था जहाँ पे यू नो वी हैव टू रेट 50% 28% 50% पे ही गेव मी दिल का साफ, 28 पे कॉम्पिटेटिव। तो मैंने उसको बोला कि व्हेन यू जब तू मुझे दिल का साफ बोल रहा है और तू पैर में उसके जगह पे तू विशाल को लेके जाता है जो इतना मैनिपुलेटिव है, जिसने तेरे बारे में भी बोला है, जिसने यू नो जो किसी का सगा नहीं हो रहा है गेम में, मतलब जहाँ वजन वहाँ भजन वैसे उसका सीन चल रहा है, लेकिन तो वहां पर तू क्यों, हु डू यू वांट, यू नो टेल मी योर प्राइड, लाइक यू नो डू यू वांट जो तेरे मुंह पे एकदम सच्चा बोले वो चाहिए, या फिर तेरे पीठ पीछे तेरे को खंजर भोंके वो चाहिए? वो चाहिए, एग्जैक्टली। So then his action was like, you know, he selected, you know, usne Rajiv ko liya. I was okay, you know, na, theek hai, abhi kaam karte, apna apna karte. Lekin then, jab Nishant ke paas wo power aayi thi, I don't know if you have seen that episode, jab Nishant ne ek task hua tha, jahan pe hume ek ko power dena tha. Nishant one, yeah. Dikhaya nahi. It was me who decided that, you know, ki Karan ko nikalna hai udhar se. Maine Nishant ko bula tha, Nishant wanted Teja. निशांत वांटेड तेजा, क्यों तेजा को निकाल, तेजा को निकाल के कोई फायदा नहीं है क्योंकि गुली करने का जो काम कर रहा है ना वो करण कर रहा है, करण कर रहा है, करण को निकालेंगे तो ऑटोमेटिकली, और करण जब इस तरफ आ जाएगा ना तो सारे वो ओटीटी के ही लोग हैं और उसकी आदत है कि he has a thing that you know he is not a solo player, मतलब you know whenever he तो वो झगड़ता ही है, मतलब ना गुस्सा आ जाता है वो मारना शुरू कर देता है, लेकिन इन अ ग्रुप तो वो ऐसा ही सिलेक्ट करता है कि एक ऐसा थोड़ा बैड माउथ वाला जो कोई कुछ गंदगी हो तो उसपे वो चिलम चिली कर ले, एक जो टास्क भी करे, एक जो यू नो ये करे, तो वो उसपे वो हमेशा यू नो सही दिखता था कि क्या he has given all the dirty job to these you know तीन चक्कू मंगू को, और वो खुद ऐसे पीछे से ये रहता था, तो मतलब कि why are these guys not understanding that you know he is using them। तो मैंने निशांत को बोला था कि निशांत, एंड निशांत वाज शिट स्केयर्ड, ही इज लाइक यू नो कि मैं करता हूं, आई विल बी फुल्ली अगेंस्ट टू करण एवरीवन। मैंने बोला कि तूसे बोला तू मेरा साथ देगा, निशांत ने बोला, बोला कि उसके बाद अगर समझो पूरी पूरा घर भी तेरे अगेंस्ट हो गया ना, इवन फॉर अ मैटर ऑफ फैक्ट प्रतीक भी तुझे छोड़ दिया ना, कि मैं भले मुझे मालूम है तेरे साथ साथ मैं भी एलिमिनेट हो जाऊंगा, लेकिन मैं रहूंगा बिकॉज़ यू आर डूइंग व्हाट आई एम टेलिंग यू। या ही डिड दैट, बट दिस कन्वर्सेशन वाज नॉट शोन। That's the problem, man. It's shocking. It's such a big deal. मैं swimming pool के बाजू में ही मैंने उसको बोला था, बोला कि ये मेरा हाथ है और मैं तब तक नहीं छोड़ूंगा जब तक तू क्या कहते हैं शो में है, अगर तूने ये किया। He got that confidence. He did that. ये पूरी चीज हो गई थी। So क्या हो जाता है कि it's a well edited show. So you know there are things जो लोग कहेंगे, कुछ चीजें वो जानबूझ के नहीं दिखाएंगे। And mentally, I have a feeling that उनको वो साइड मेरा दिखा, इसलिए मुझे जब मैं इधर आ रहा था मुझे बोले थे गेम आप नहीं खेल रहे, गेम आप नहीं खेल रहे, मैंने बोला गेम नहीं खेले, बिकॉज यू नो दैट टाइम आई वॉज वेरी श्योर, नहीं तो ये मैं कभी करण के साथ भी नहीं करता था, बट दैट टाइम आई वॉज वेरी श्योर दैट यू नो करण इज द वन जो
नहीं चाहता है, बिकॉज जब मैंने उसको बोला था कि सच्चा आदमी चाहिए या फिर तेरे को वो चाहिए, तो उसने फिर भी इसको सिलेक्ट किया था विशाल को, तो मैंने फिर सोच गया था कि ही डज नॉट वॉन्ट मी नाउ, तो मैं लाइक नाउ लेट मी प्ले माई गेम, बट दे नेवर शोड दैट साइड ऑफ मी दैट यू नो आई वॉज द वन हु. आज भी आप यू नो निशांत को कभी भी पूछोगे ना, निशांत खुल के बोलेगा कि इट वॉज जय हु सेड दैट यू नो वो चाहिए, क्या कहते हैं, हाँ जय ने बोला था. फिर उन्होंने क्या किया था कि बिग बॉस ने दो जन का नाम कर लिया था, तो एक्चुअली निशान चाहता था तेजा बाहर निकले और मैं चाहता था करण निकले, तो फिर जब दो हुआ तो उसने करण और तेजा दोनों को वो कर लिया था. तो या मतलब लेकिन वही मैं बता रहा हूँ, वो तो मेरा कॉन्वर्जेशन आई थिंक लाइव में भी नहीं दिखाया गया जहाँ पे मैं उसके साथ वो कॉन्वर्जेशन कर रहा हूँ. बिकॉज सच क्लिप्स इवन इफ शो में एपिसोड में नहीं आती, वो वायरल हो जाती है, फैन पेजेस वगैरह निकालते हैं, आपका और जय का भी ज्यादा बना नहीं अंदर. सो ही सेड दैट जय इज अ गुड मैन एंड ऑल ऑफ दैट, जैसे वो डिप्लोमेटिक होके बोलते हैं हमेशा, बट जय इज राइट मैन एट द रॉन्ग प्लेस एंड वो मुझे बिलो द बेल्ट बोलते हैं, एंड मैंने कभी उनके लिए नहीं बोला. So, you know, how do you respond to that? Because I did not see you saying anything below the belt to him, honestly. No, never. So, below the belt, I don't know when मैंने उसे below the belt बोला, but he was the one, उसने जब मैं उसको दोगला बुलाता था, तो he was the one जो मुझे बोलता था कि तेरे घर में दोगला कौन है? I saw that, yeah. So, उसने मेरे family पे गया था, तो मैंने उसको बोला था कि मेरे घर में तो मेरे माँ-बाप है, मेरी बीवी और एक छोटी सी 2 साल की बच्ची है, अभी तू डिसाइड करके इनमें से तुझे किसको दोगला बनाना है. तो आई नेवर वेंट यू नो बिलो द बेल्ट, आई नेवर यू नो टुक हिज फैमिलीज नेम, एंड आई विल नेवर डू दैट यू नो. सी देखो कभी कभी क्या होता है, अग्रेशन में कुछ निकल आए वो अलग होता है, लेकिन फैमिली पे कुछ ऐसा आए वो मैं कभी नहीं चाहूं. विद विशाल you know, frankly speaking, जैसे मैं step out किया था, मैंने बोला कि मिट्टी पाओ अभी, because मेरे लिए वो था कि what's the point? Right now I have an option of like you know, so मुझे मालूम है I'm not gonna be the best friend with him, you know, कभी life में, but I can be always cordial to him. I don't you know want to you know कि वो कभी मुझे मिले और मैं उसको वो कर दूँ, ignore कर दूँ, यही कर दूँ. मेरा है कि ठीक है भाई, तू अपने जगह पे जो तूने किया वो तुझे सही लगा, तूने कर लिया, वो गेम खत्म हो गई मेरे लिए. I have no regrets for anyone. मतलब कि जो आपने किया वो कर लिया. So I have no regrets or you know grudges with anyone. मेरा यही था, मैंने अंदर भी मनी मन में मान लिया था कि यार ये अभी देखो क्या होता है, ऊपर वाला आपको जो घर में हो रहा है ना वो आपको जिंदगी में, इससे क्या पता चल जाता है कि जिंदगी में भी आपको ऐसे सिचुएशंस आएंगे करेक्ट, आपको चूज करना होगा बीइंग राइट और बीइंग सेल्फिश. सो ये घर आपको वो हर एक सिचुएशन में डालता है, जहाँ पे वो परखना चाहते हैं, वो ऑडियंस परखती है कि आप कितना नीचे तक गिरने के लिए तैयार हो. आई एम नॉट जस्ट टॉकिंग अबाउट विशाल, ये सबके लिए हो गए. तो ये घर वही है कि आप रियल लाइफ में कैसे रिएक्ट करेंगे अगर आपको ऐसी अपॉर्चुनिटीज लाइफ में आएंगी. तो पता चल जाता है कि सब कैसे सोचते हैं और क्या करते हैं. मेरा यही था कि यू नो जैसे वो लास्ट टास्क के बारे में यू नो इवन माही वाज कंप्लेनिंग कि यू नो वो फन टास्क में यू आर नॉट योरसेल्फ एंड यू नो यू आर नॉट ट्राइंग एंड स्टफ. सो यू नो दिस इज फॉर माय फैंस आल्सो जो ये वीडियो देखते हैं. आई सॉ पीपल यू नो वेयरिंग अंडरवेयर अपर देयर यू नो ओवर देयर पैंट्स एंड द बिहेविंग लाइक डॉग्स इन फ्रंट ऑफ टॉप 5. यू नो कितना भी बोलूं मैं ये अपने आप को ऐसे कभी देख नहीं पाऊंगा, नहीं कर सकता. इट इज यू नो इट इज अबाउट चॉइस कि एम आई ओके यू नो बिहेविंग लाइक अ डॉग इन फ्रंट ऑफ पीपल हु डोंट लाइक मी. यू नो शायद मैं वो टास्क में पास भी हो जाऊं, लेकिन मैं जिंदगी में हमेशा वो वीडियो देखकर है ना मैं अपना सर फोड़ूंगा कि मैंने एक चीज के लिए अपने आप को इतना गिरा दिया कि और सब कर रहे थे बात फिर एक टाइम पे. तो मेरा था यार दिस इज फर्स्ट थिंग दिस इज नॉट कॉमेडी फॉर मी,
दिस इज नॉट एट ऑल कॉमेडी फॉर मी, यू नो आई डू, मैं इसलिए बातों बातों में जितना मेरे से हो रहा था मैं कर रहा था, मेरा था कि यू नो आई डोंट वॉन्ट टू डू समथिंग जहां पर लोग आगे जाके बोले कि याद है भूल गया कुत्ता बन के तू घूमा था उसका. Exactly. You know, तो ये सारी चीजें मुझे नहीं सुननी थी. And I'm glad that मैं चलो आउट हुआ तो अपने खुददारी से निकला हूँ. Exactly. ऐसी हरकतें करके मैं किया था because वो you know, लोग क्या क्या नहीं कर रहे थे वहां पर, और मैं देखकर ऐसा लगा मैं कितना भी कर लूं मैं ये नहीं कर पाऊंगा because my daughter might be watching it right now. And you know, if she, you know, उसने भी मुझे देख लिया कि मैं किसी के सामने कुत्ता बन के घूम रहा हूँ, तो लाइक आई एम नॉट यू नो सेटिंग अप अ गुड एग्जांपल टू हर ऑल्सो दैट यू नो जब बुरा वक्त आए तो फैन में आप कितना भी वो कर लो. मैंने कहा कि यार दिस इज डन, यू नो इससे ज्यादा मैं अपने आप को पुश नहीं कर सकता टू. एंड एट द पॉइंट व्हेन आई सी राइट नाउ दे वर मेकिंग स्पेस फॉर द न्यू वाइल्ड कार्ड्स ना, मतलब एग्जैक्टली यू नो इन द हिस्ट्री ऑफ बिग बॉस आई नेवर सीन दैट यू नो इन अ फन टास्क दे हैव एलिमिनेटेड थ्री पीपल यार थ्री पीपल यार. सो इन द हिस्ट्री ऑफ बिग बॉस आई हैव नॉट सीन यू नो दिस इज लाइक कभी देखा नहीं है ऐसा कि फन टास्क में ऐसे तीन जन को निकालना. ये पहला सीजन है जहां पर टास्क ही नहीं हुए. कुछ जैसे मैं करण की बात कर लूं तो वो कभी सोलो टास्क कर नहीं पाता था, तो जब भी वो करता था तो वो गुस्से में आके प्रतीक को मारना शुरू कर देता था. तो उसके चक्कर में वो टास्क भी नहीं हो रहे थे. मैं अपना वीआईपी जोन की भी बात कर लूं, वीआईपी जोन में एज आई सेड दैट यू नो निशांत को मैंने बोला था कि यू नो टू शफला, मैंने बोला अगर नहीं किया अगर तू करण को नहीं निकाल पाया तो फिर कोई मतलब ही नहीं है ये पावर देने का, क्योंकि फैन में किसी और को निकाल के क्या करना है तुझको. Exactly. क्या कहते हैं बिकॉज ही इज द वन हु इज अपोजिंग शमिता शेट्टी नेहा मी यू नो ये करके. तो जैसे वो हो गया शिफ्ट हो गया इन टू डेज दे सेड कि वीआईपी जोन भी खत्म हो गया. Exactly. That was very shocking. क्योंकि अभी क्या हो गया था कि it was our turn to overpower them. Go inside and yeah. As soon as Prateek Nishant जब ये वाली टीम अंदर गई, they closed it off. तो मैं समझ गया कि भैया ये खेल ही कुछ लोग ऐसा बना रहे हैं that you know they want to you know make somebody look like a loser. You know वो एक होता है ना उसको हारते हुए दिखाना नहीं चाहते. तो मेरा ये था कि ठीक है अभी जब ये है तो है, अभी क्या कर सकते हैं. Because we all were waiting कि एक बार हमारे में से दो चार भी अंदर घुस गए ना, दो तीन भी, तो then you know the game is ours. You know then you know nobody can do. और हमने जैसे मेरी प्रतीक से भी बात हुई थी, निशान से भी बात हुई थी, वी विल प्ले वेरी फेयर. क्योंकि उधर एक ना बड़े अक्षरों में लिखा हुआ था कि यहाँ पर वही हकदार, यहाँ पर वही रहेगा जो ट्रॉफी का हकदार है. तो हमने बोला था कि यार जो वर्थ इट रहेंगे ना उन्हीं को हम अंदर लेंगे. वी आर नॉट गोना डू व्हाट दीस गाइस हैव डन टू अस. एग्जैक्टली. बोले कि इफ आई फील शमिता इज यू नो केपेबल ऑफ बीइंग इन द फिनाले, बोले कि वी विल डू दैट. या वी विल टेक हर. And if even if I feel that you know Karan is a hakdar, so Karan ko bhi main lunga yaar. Like, then don't expect you know wo ho. But usko wo bol ke karunga ki you know please don't play these games. Jo, be honest ki tere ko us point pe kaun hakdar lag raha hai. Matlab, you know they were ready to take Afsana over us. Yeah. So you know, mera ye tha ki aap aise kaise khel rahe ho aap. Khel rahe ho. But be honest to the audience also that you know ki kaun worth it hai. Exactly. But all in all, I will just have to say this that, you know, jitna bhi journey tha aapka, I think you were the only one who were honest throughout. I think the last contestant, I can openly say this, I saw was Prateek in OTT. He was very honest. And Gohar Khan in Bigg Boss 7. Yes. She was also, you know, all out, very honest, doing the tasks. But both of them went to the finale. Gohar won. Prateek took the bag and came to Bigg Boss. Right. But we were hoping the same for you. But, you know, Jay, thank you so much for having this conversation with me. I am really looking forward to seeing you either in this season or in any of the upcoming seasons, because we really see a winner in you. So, you know, don't give up and go inside whenever the chance comes. And prove every hater wrong and prove all your fans right. Thank you so much. Thank you so much, Jay. Have a good day. Thank you. Thank you. Bye. Bye. Bye.